हाय गाइज, गुड मॉर्निंग। सुबह सुबह स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे और आप लोगों से मिलकर बहुत ही अच्छा लगता है। राधे राधे, जय श्री कृष्णा बोलिए। और आज एक नए जीवन की शुरुआत हो चुकी है और सुबह के बज चुके हैं 5:15 और हम करेंगे योगा क्लास। हमारी शुरुआत हो चुकी है सुबह सुबह का मॉर्निंग वर्कआउट। तो आप लगातार बने रहें, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सुबह के 5:15 बज चुके हैं और हम छत पे आ चुके हैं और यहाँ पे करेंगे एक्सरसाइज। आज ठंडी हवा चली है सुबह सुबह बहुत ही अच्छी। तो सुबह सुबह की बहुत ही प्यारी धूप निकल आई है और विटामिन डी ले रहे हैं और हमारा दूध भी आ चुका है सुबह सुबह। तो दूध का गिलास पियेंगे और आप सबसे मिलके बहुत ही अच्छा लगता है। बहुत ही आपका प्यार बना रहे इसी तरह। और गाइज, आज हम आपको दिखाने वाले हमारे पुराने घर जिसमें हमारा जन्म हुआ और जिसमें हम रहे। तो आज वो सारी चीज़ें आपको दिखाएंगे वीडियो में। तो आप लगातार वीडियो में बने रहें। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और एक लाइक तो बनता है। आपका प्यार मिलना चाहिए, आपका आशीर्वाद मिलना चाहिए। तो गाइज, हम लेके चलते हैं हमारे पुराने मकानों में। दिखाते हैं आपको आज पुराने मकान। हाय गाइज, हमारी गाय बैठी है। देखो कितना अच्छी बाछी लाई है, कितनी सुंदर है, कैसे बैठी हुई है चुपचाप। और ये इसकी मदर खड़ी हुई है बाहर, ये देखिए, आप देखिए चुपचाप बैठी हुई है। और ये देख रही है, सूंघ मार रही है, इसको कोई छेड़ने नहीं देगा। और इसके अंदर भी हैं, ये अलग टाइप के। और वो देखो अंग्रेज टाइप भी है, अंग्रेजी नस्ल है ये। दो उधर बैठी हुई है। तो गाइज, कल हमने गेहूं धो के रखे थे और अभी धूप देंगे, इनको रखेंगे साइड में। अभी आज दूसरा दिन है गेहूं को सुखाने के लिए। इनको गठड़ी को खोलना पड़ेगा। हमारे गेहूं धूप में दूसरा दिन है, सुखा दिए हैं, बिल्कुल सूख के तैयार हो जाएंगे एकदम, बिल्कुल सूख चुके हैं। और सूरज देवता भी काफ़ी ऊपर आ चुके, निकल चुके हैं और ठंडी ठंडी हवा चली हुई है। गाइस, ये हमारे पुराने मकान है। देखिए यहाँ पर देखिए क्या हालत हो चुकी है। ये देखिए गाइस, पहले मैं यहाँ पर रहता था। पहले हमारा रूम ये था गाइस। तो गाइस, ये देखिए यहाँ पर फ्रिज रखा हुआ है और ये हमारा बर्तन धोने की जगह थी। यहाँ पर हम बर्तन धोते थे पहले, मैडम जी बर्तन धोती थी। ऊपर पानी की टंकी रखी हुई है। और ये हमारा 1980 का मकान है। ये अंदर लेके चलता हूँ आपको और अंदर से भी दिखाता हूँ। ये हमारा बाथरूम है, देखिए कैसे हमने जीवन गुजारा है। ये हमारा बाथरूम अभी बिल्कुल खाली पड़ा हुआ है। और भी अंदर से दिखाता हूँ कि ये हमारा हॉल है। यहाँ पर सीढ़ी रखी हुई है और ये हमारी बैठक है। देखो कितने गहराई में आ गए, 5-6 फुट नीचे आ गया हमारा रूम। 5 से 6 फुट नीचे चला गया। ये हमारा किचन था और ऊपर रेलिंग लगा के बच्चे नहीं गिरने के लिए। और ये सीढ़ी, और ये हमारा मंदिर है जहाँ हम पूजा पाठ करते थे। तो एक बार कमेंट में जय श्री राम ज़रूर लिखें, जय श्री राम। और लाइक कीजिए, आपका हेल्प चाहिए गाइज, वीडियो को लाइक कीजिए। और यहाँ से मैं लेके चलता हूँ अंदर। देखिए बिल्कुल दीवारें टूट फूट चुकी हैं। देखिए कितना क्या हालत हो चुकी है। 80 का बनाया हुआ मकान भी 45 साल हो चुके हैं, 46 ईयर। अभी इनको रिपेयर भी नहीं कराया है, ऐसे कैसे पड़े हुए हैं। और यहाँ पर सब कुछ दिखाता हूँ मैं आपको। ये अंदर का रूम है। यहाँ पर ये हमारा प्लाट है। प्लाट में ऐसे देखो कैसे सामान बिखरा हुआ, दिखाता हूँ आपको। चारों तरफ से पूरा सामान बिखरा हुआ है। ये देखिए कैसे कैसी हालत कर रखी है, बिल्कुल पट्टियाँ पड़ी हुई हैं कबाड़ की तरफ। पूरा सामान ऐसे पड़ा हुआ है, यहाँ कोई सामान नहीं वाली। हमारी टैन रखी हुई है, कैसी हालत कर रखी है। और ये अंडरग्राउंड मकान है हमारा, जहाँ पर हम गाय के लिए चारा डालते थे। 10 फुट गहरा है ये गाय। ये देखिए अंदर से दिखाता हूँ, बिल्कुल खाली पड़ा हुआ है अभी। सुबह सुबह थोड़ा बहुत ले लेते हैं प्रोटीन। ये भुने हुए चने हैं और मटर है और ये जो कि दाढ़ी है, जो कि बहुत ही ठंडी ठंडी रहती है सुबह सुबह खाने से। तो इसको हम सुबह सुबह नाश्ते में ले लेते हैं। ये हमारे फ्रिज के अंदर क्या क्या रखा हुआ देखिए। यहाँ पर देखिए
ये रात को गाय का खीस बनाया था, गाय का, गाय ब्याई हुई थी उसी का खीस बनाया हुआ है दूध को। और ये हमारी रखी हुई है बादाम और अखरोट और काजू। और ये अलमारी रखी है हमारी शादी में दी, और ये हमारा टीवी है बीपीएल का, देखिए शादी में दिया हुआ। और ये देखिए डिश की हालत हो चुकी है इसकी, ऊपर प्रेस रखी हुई है। और ये हमारा रैकेट रखा हुआ है यहाँ योगा बैडमिंटन खेलने के लिए। और ये सारी बुक वगैरह यहाँ सारी चीज़ें रखे हुए हैं। और ये हमारे गेहूँ रखे हुए हैं, आज इनको डालेंगे। और हमारे प्याज भी देखो ख़त्म होने वाला है, तो ड्रम को खाली कर दिया, पहले के गेहूँ रखे थे इसके अंदर, अभी पूरा खाली कर दिया, इसमें डालेंगे नए गेहूँ आ गए हैं वो। और ये हमारा मनी प्लांट है यहाँ पर लगा हुआ है। ये देखो कितना सारा पेप्सी पी के अनमोल ने कितना सारा भर दिया देखो। और उसका स्टेम भी रखा हुआ है यहाँ पर। मैडम जी निकाल रही है झाड़ू। और अभी ये दोनों सो रहे हैं और सुबह के 7 बज चुके हैं। गाइस धन्यवाद आप सबका बहुत बहुत। और आप वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और सपोर्ट कीजिए। आपकी सपोर्ट और प्यार इसी तरह मिलता रहे। सुबह सुबह छत पे से हम जा रहे हैं नीचे, तो गाइस आपका बहुत ही प्यार ज़रूरी है। वीडियो को लाइक कीजिए, आपका एक प्यारा सा लाइक मिलने से हमें सपोर्ट मिलेगी और बहुत ही अच्छा लगेगा। तो एक लाइक कर दीजिए आप गाइस, बिल्कुल सपोर्ट कीजिए आप। ये आ चुके हैं हम अंदर, देखिए यहाँ पर रूम के अंदर आ चुके हैं अभी। तो आप सबसे निवेदन है कि वीडियो को लाइक कीजिए